बेसिकली एंथुजियास्टिक जो है वो कम्युनिटी ड्रिवन प्लेटफॉर्म है ना, और यहाँ पे हमारा जो प्रायोरिटी है वो पीपल है ओवर देन प्रॉफिट. हम प्रॉफिट बाद में सोचते हैं, पहले हम पीपल के बारे में सोचते हैं. और जो हमारा विजन और मिशन है कि हम लोगों को एक अफोर्डेबल रेट पे और क्लासेस प्रोवाइड करा सके जो वो कहीं और से नहीं कर पा रहे हैं. और सिर्फ कन्वेंशनल क्लासेस ही नहीं, हमारे पास रेंज ऑफ कोर्सेज हैं जिसमें हम स्किल्स को भी उतनी ही वैल्यू देते हैं, है ना. तो ये भी बात है. और इरिस्पेक्टिव ऑफ एज, सिर्फ बच्चे ही नहीं, यहाँ पे एल्डरली पीपल भी हमारे क्लब्स को ज्वाइन करते हैं, छोटे बच्चे क्लासेस लेते हैं. दे आर टेकिंग पार्ट इन एंथुसियास्टिक इन डिफरेंट रोल्स. दे आर टीचर्स एज वेल एज स्टूडेंट्स लर्नर्स शेयरिंग देयर नॉलेज एंड स्किल्स. राइट, थोड़ी सी आपकी जर्नी एंथुसियास्टिक के साथ, आपका कैसा सफर है, एंथुसियास्टिक आपके लिए क्या है, कैसे ये सोसाइटी को चेंज कर रहा है, आपके ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट है, इन सब बातों को हम थोड़ा थोड़ा करके जानेंगे. ठीक है, ओके ओके. तो हम शुरू करते हैं सबसे पहले आपके इंट्रोडक्शन से. आप अपने बारे में बताइए सांगली मैम, आप कहाँ से हैं, क्या करती हैं? आई एम फ्रॉम सांगली, महाराष्ट्र. नेम ऑलरेडी यू टोल्ड, माई नेम यू ऑलरेडी टोल्ड. सो आई विल स्टार्ट विद माई एजुकेशन. My place is Sangli from Maharashtra state. And coming to education, I have done M.Tech in VLSI and currently pursuing PhD in electronics stream, image Very processing good. Specialization. I have 4 years of experience in working in a government engineering college. But I found these things very interesting. Abacus, Vedic, Rubik's Cube, I also take. So okay. I quit my job and I started with my classes. I am owner of Rapido Brain After School Activity and Learning Center. From last 2 years, I am running this and my company or my classes are ISO certified. Wow. I have trained around 200 students for Abacus and Vedic Maths. Apart from this, I take classes for coding, handwriting, and phonics. But I love Abacus and Vedic. Frankly speaking, first priority is Abacus, then comes Vedic, and then Rubik's Cube. But okay. Students, for small students, that is senior KG, junior KG, for them, I take some workshops or some summer camps or in Diwali vacations and Christmas vacations, I take camps for handwriting, phonics also. Okay. Yes. I'm just following my passion and helping kids to overcome the fear of maths. That's it. That's very impressive to know that you took all these subjects out of interest, right? Yes. And they become ingrained in your career as like passion. They have come as passion now. That's very interesting to know. This is the only reason I quit my job. And that was a courageous task for you and a lucky opportunity for Enthusiastic that we got you on the board. I also feel very lucky to be a part of Enthusiastic. हाँ, अगला सवाल हमारा Enthusiastic के बारे में है कि आप कैसे इस प्लेटफॉर्म से जुड़े सानवी मैम? Enthusiastic से कब जुड़े और कितने साल से हैं आप यहाँ? Yes, I came across a Facebook from Miss Bhavna. Okay. I came across a post from Miss Bhavna. Okay. Yes. Okay. Then she connect. I was in contact with her for a few weeks. Then she connected to me to Miss Prachi. Okay. Okay. Yes. And the things worked out very easily, very smoothly. Ha. I joined Enthusiastic in May 2021. May 2021. Okay. मतलब थोड़ा नया सफर है. पर इन एक्सपीरियंस के लिए बहुत है कि हम एक पॉजिटिव वाइब्स लेकर जुड़े हैं, है ना? तो in this short period of time, I am having 5 students. Okay, so are they one-on-one batch or group batch? Few of them are one-on-one. Few of them are group of two only. Okay. तो अब मैं पूछूंगी आपके स्टूडेंट्स के बारे में. जैसा आपने पहली बार 5 बच्चे हैं आपके पास, मतलब 5 स्टूडेंट्स यू आर टेकिंग ऑन. तो कैसे हैं आपको स्टूडेंट्स, उनके साथ पढ़ाना कैसा लगता है?
एक्चुअली आई लाइक दिस थिंग्स वन ऑन वन क्लासेस, क्योंकि हम पर्सनल अटेंशन दे सकते हैं. अदर बैचेस ऑफ माइन आर मैक्सिमम सिक्स, आई कैन आई नेवर टेक मोर देन सिक्स, क्योंकि हम नहीं उनको अटेंशन दे पाते. बट दिस वन ऑन वन एक्सपीरियंस इज ऑल्सो वेरी गुड. ओके ओके. एक्चुअली उनको कुछ समझ रहा है, कुछ डिफिकल्टी है, हमको पता चलता है वेन एवर वी आर गोइंग फॉर वन ऑन वन क्लास. इनिशियली आई वॉज लाइक कि जब प्राची मैम ने बोला था कि वन ऑन वन रहेंगे, आई वॉज मजा नहीं आएगा वन ऑन वन में. जब ग्रुप में स्टूडेंट्स रहते दे ऑल्सो एंजॉय, बट स्टिल वन ऑन वन क्लासेस आर ऑल्सो गुड. ओके ओके. तो क्लास में कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ है इस शॉर्ट पीरियड में जिसमें आप मतलब थोड़े हैप्पीली सरप्राइज हुए हो कि ये मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, बच्चे ने ये कर दिखाया, दैट काइंड ऑफ फिल यू विद जॉय और प्राइड? इज जस्ट 6 ईयर ओल्ड. Six okay. years old he is. Yes, and he under मतलब जो मुझे उसको out of 18 sessions जो मुझे उसको 10 sessions में पढ़ाना था वो उसने 3 sessions में ही कर लिया. Wow. I was surprised at that point कि हाँ इसने 3 sessions में ही कर लिया. And he was supposed to move the bits, convert the bits to number, which is a part of abacus, कि उसको 2 digits तक ही करना था, but he can do up to 3 digits also on his own. मैंने पढ़ाया भी नहीं, but he can do that things. Okay, okay. So class का structure क्या होता है सानवी मैम? जैसे मतलब आप theory भी बच्चों को सिखाते हो, फिर practice कराते हो, मतलब कैसे चलता है abacus का class? क्योंकि ये conventional classes से थोड़ा अलग है ना? हाँ. abacus की है मेरे पास, ये जो आप देख रहे हो master abacus ये तो है ही, लेकिन apart from this, I have a virtual abacus software which students are just in love with that. ओके. एक वर्चुअल अबैकस टूल है मेरे पास, सो आई गिव कंट्रोल टू देम सो दैट दे कैन यूज एक्सेस इट. तो कैसे होता है, मैं उनको कुछ सम्स करके बताती हूँ उस पे. यूजुअली मेरा जो स्टाइल है इट इज फोकस्ड ऑन स्टूडेंट्स गेटिंग मोर एंड मोर प्रैक्टिस. Okay, मैं उनको okay. ज्यादा नहीं करके बताती पर्पसली, मैं उनको एक या दो ही सम्स करके बताती हूँ कि दिस इज द वे यू हैव टू डू. Okay. And then now you try the things, I will observe how you are doing. And so okay. that I also come to know if they have understood the things or not. तो बस मुझे दो या तीन से ज्यादा समझाने की जरूरत भी नहीं पड़ती. The students are really intelligent. Okay, okay. हाँ ये अच्छी बात है. And their moms are very cooperative. Okay, their moms okay. are also very cooperative. Sometimes they used to sit with their child and help them in doing the sums. हाँ ये अच्छी बात है, जब आप थोड़ा एफर्ट दे रहे हैं और पेरेंट्स भी उतने ही ईगरनेस के साथ बच्चों के साथ बैठकर वो चीजें सिखा रहे हैं उनको. ओके. जैसे अभी हमने बात की कि कुछ अच्छा लगा हो क्लास में, तो सानवी मैम कुछ ऐसा भी है जिसके लिए आपको लगा होगा कि ये मेरे लिए एज अ चैलेंज है क्लास लेने में? मतलब फ्रैंकली स्पीकिंग मैम, देयर इज नो सच पॉइंट. ओके, देयर इज नो सच पॉइंट. एवरीथिंग इज वर्किंग वेरी फाइन, वेरी परफेक्ट. ओके ओके, ठीक है. व्हाट कीप्स यू मोटिवेटेड? द वे स्टूडेंट रिस्पॉन्ड्स टू द क्वेश्चंस एंड देयर हैप्पीनेस आफ्टर गेटिंग द करेक्ट आंसर्स. ओके ओके. तो आप कोई क्लासेस के बाद आप कोई टेस्ट भी लेते हैं सानवी मैम? हाँ, अभी तक मेरा कोई बैच मतलब कोई लेवल एंड नहीं हुआ है, बट आफ्टर ईच लेवल एट एंड ऑफ ईच लेवल दे विल बी हैविंग देयर एग्जाम. ओके ओके. सो विल इट बी शोइंग देयर मार्क्स आल्सो? यस, दे विल बी गेटिंग ग्रेड. ओके, दे विल बी गेटिंग ग्रेड. ग्रेड के लिए एटलीस्ट वो और थोड़ा प्रैक्टिस. नहीं नहीं, मुझे ए ही मिलना चाहिए, मुझे ए प्लस ही मिलना चाहिए. हाँ हाँ, तो दे प्रैक्टिस अ बिट मोर. ओके ठीक है. तो एक रूटीन क्लास के लिए आप क्लास के पहले, क्लास के बीच खुद को कैरी कैसे करते हैं, और क्लास के बाद क्या प्लान होता है आपका? मतलब एक क्लास को अगर देखा जाए तो तीन फेजेस में हम बांट सकते हैं कि वी हैव टू प्रिपेयर आवरसेल्फ आल्सो फॉर द क्लास. क्लास पे हम कुछ अलग होते हैं जो हम क्लास के पहले होते हैं उससे, और फिर क्लास के बाद भी, क्लास एंड होने के साथ क्लास की रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म नहीं होती, उसके बाद भी कुछ होता है जो हमें करना होता है क्लास के बाद भी. तो
तो आपका स्पेसिफिक टेक क्या है, मतलब आपकी स्ट्रेटेजी क्या है, आप कैसे खुद को प्रिपेयर करते हैं क्लास के लिए, क्लास में कैसे खुद को कैरी करते हैं, और क्लास के बाद क्या करते हैं आप बच्चों के लिए, मतलब होमवर्क देना या ऐसा कुछ स्पेसिफिक? क्लास के बाद इमीडिएटली आई ट्राई टू अपलोड द होमवर्क फॉर देम. ओके. एंड बिफोर क्लास आई यूज टू चेक इफ दे हैव सम मैसेजेस ऑन द ऐप कि कुछ डाउट है या फिर प्रीवियस क्लास से ये कुछ पॉइंट समझे नहीं है, सो दैट आई कैन रिपीट दोस पॉइंट्स. ओके ओके. व्हाट अबाउट इन द क्लास, ड्यूरिंग द क्लास? इन द क्लास मैम आई इवन डोंट कम टू नो कि एक घंटा खत्म भी हो गया. ओके. मतलब समय का पता नहीं चलता है. अभी 7 बज गए. And our meeting ends at the given time only. So I come to know कि 7 बज भी गए, meeting तो खत्म भी हो गई. Meeting खत्म होने के बाद ही time का पता चलता है. That's a happy thing. जब बच्चे इंतजार करते हैं छुट्टी की घंटी की, तो वो happy feeling नहीं होता है teacher के लिए, है ना? लेकिन अगर बच्चे इतने engrossed हैं कि उनको पता नहीं लगा कि class खत्म हो गई, तो वो अच्छी बात है. मतलब आपका क्लास एक सक्सेस है कि बच्चों को पता नहीं चला कि टाइम पास टाइम बीत गया क्लास का. ठीक है, अब मुझे बताइए कि जो आपके कलीग्स हैं या कोई नए टीचर्स जो ज्वाइन करेंगे एंथुसियास्टिक को, उनके लिए आपके एक्सपीरियंस से कोई सजेशन है कि उनको बच्चों के साथ या फिर क्लासेस में कैसे खुद को कैरी आउट करना चाहिए? मतलब as an experienced person, because you are before them, have joined the group and the team, so apne apne experience se kuch sikha hoga zarur, kuch lesson liya hoga ki ha hum aise karenge to ye behtar hoga, to waisa koi tip ya beginners ke liye koi? Mujhe apne experience se ye pata chala ki you should keep entertaining and engaging the students. Matlab you are not supposed to focus only on the part you are teaching. ये मुझे पढ़ाना है, मतलब ये मुझे खुद को एक्सपीरियंस आया है कि जब बस पढ़ाई, मुझे अबैकस पढ़ाना है तो ये दिस इज द फॉर्मूला फॉर दिस थिंग, दिस इज द फॉर्मूला फॉर दिस थिंग, एंड नाउ दीज आर द टू एग्जांपल्स यू हैव टू डू. नहीं, समटाइम्स छोटे बच्चे बोर हो जाते हैं तो यू हैव टू एंटरटेन देम ऑल्सो, थोड़ा कुछ फन एक्टिविटीज लेके, या फिर नहीं बस बेटा अभी और 4-5 ही कर लो. Then बाकी का हम next class में करेंगे. But I want those answers correct. Okay. Okay. मतलब सिर्फ you cannot focus on only a study part if it is a study class. If it is a activity class, then children anyhow love it. तो अगर आपको मतलब assess करना हो enthusiastic के बारे में, how it has impacted you, your approach towards subject or life in general? और कोई इम्प्रिंट एंथुसियास्टिक ने आपके जीवन के ऊपर छोड़ा है, आपके मतलब पर्सपेक्टिव या अप्रोच, हाउ यू वर अर्लियर सीइंग थिंग्स बट आफ्टर मे बी जॉइनिंग एंथुसियास्टिक यू आर अ चेंज्ड पर्सन, और लाइफ को देखने का जो नजरिया है उसमें कोई चेंज आया है, एंथुसियास्टिक ने कोई इम्प्रिंट छोड़ा है आपके ऊपर? Basically, as the name is enthusiastic, all the day I keep on feeling enthusiastic. Throughout the day, I am enthusiastic very much because due to our classes, my day starts early in the morning at 5:00. Okay. Huh. Yes. And imprints, I cannot explain in words. Okay. मतलब happy feeling है, बहुत ही happy feeling. हाँ. Okay. अनवी मैम, अगर आपको कुछ कहना है, मतलब anything about your journey before you joined enthusiastic, और कुछ भी जो आप मतलब share करना चाहें team के साथ या फिर और भी लोगों के साथ जिन तक ये बात पहुँचेगी, तो आप बता सकते हैं. Enthusiastic is a very good platform. Frankly speaking, for students also and for faculty members also, it is a really good platform. And as you said, you are having activities for all the age groups and all the types of classes you provide. So it is beneficial for overall community. Not okay. only it is not only student centric or not only faculty or teacher centric.
सम अकेडमीज डू लाइक दिस कि हम इतना ही एज ग्रुप टारगेट करेंगे या फिर हम यही स्टाइल के कोर्सेज प्रोवाइड करेंगे. सो कंपेयर्ड टू देम दिस वन इज अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म फॉर स्टूडेंट्स एंड टीचर्स. ओके थैंक यू फॉर टेकिंग आउट द टाइम एंड थैंक यू फॉर इंटरैक्टिंग विद अस. थैंक यू मैम. हैव अ नाइस डे. टेक केयर. हैव अ नाइस डे. नाइस. Good day. Bye.